দেশ ভাগের আগে থেকে সীমিত সামর্থ্য নিয়ে ফর্ত কাটাতারের ওপারে থাকা গ্রামবাসীরা দেবীর চরণে অর্ঘনি বেতনের আয়োজন করে থাকে এবারেও তার ব্যতিক্রম হচ্ছে না করিমগঞ্জের ভারত বাংলাদেশ সীমান্তে গোবিন্দপুর গ্রামে দেবী বন্দনে সব ধরনের সহযোগিতার আশ্বাস দেওয়া হয়েছে বিএসএফের তরফে সোমবার ষোলো নম্বর ব্যাটালিয়নের পক্ষ থেকে প্রতি পরিবারের মহিলা সদস্যদের হাতে তুলে দেওয়া হয় নতুন শাড়ি অন্যদিকে প্রতিবারের মতো এবারের একই দিনে সীমান্তের প্রত্যন্ত গ্রামে শাড়ি এবং ধুতি বন্টন করেন করিমগঞ্জ রোটারি ক্লাবের পদাধিকারীরা উপস্থিত ছিলেন সভাপতি রাজশ্বী চৌধুরী সম্যবত দত্ত ডক্টর দুর্বাদল দাস রবীন্দ্রচন্দ্র রায় অরুপ্রায় সহ অনেকে বিএসএফ এর পক্ষ থেকে ছিলেন কমান্ডেন্ট সঞ্জয় কুমার সেকেন্ট কমান্ড অরুণ কুমার ডেপুটি কমান্ডেন্ট কৃষন কুমার অ্যাসিস্ট্যান্ট কমান্ডেন্ট অনিল কুমার অশ্বিন রায় সহ অনেকে কমান্ডেন্ট সঞ্জয় কুমার নবরাত্রি এবং দুর্গাপুজোর অগ্রিম শুভেচ্ছা জানিয়ে বলেন পুজো মানেই নতুন পোশাকের স্বাদ কিন্তু তাতে বাদ গোবিন্দপুর গ্রামের অনেক পরিবারের আর্থিক অনটন তাই তাদের মুখে হাসি ফোড়াতে বিএসএফের পক্ষ থেকে বস্ত্র বিতরণ করা হয়েছে

aiu cá bờ, bet cá bờ, bet cá bờ ra, bet cá bờ. ai, cái này, là सीमा सुरक्षा आरोप सोलहवीं वाहनी और रोटरी क्लब करीमगंज में मिलकर के फेंसिंग के आगे जो हमारा गांव है गोविंदपुर वहाँ की जो माताएं हैं बहनें हैं उनको हम लोगों ने साड़ियों का वितरण किया है और ये एक परंपरा है अपने धर्म में कि जो भी फेस्टिवल का टाइम होता है ख़ास करके दो इम्पॉर्टेंट तीन फेस्टिवल है हिंदू धर्म में दुर्गा पूजा हुआ होली हुआ है और दीपावली है जिसमें कि नए वस्त्रों को पहनने का बांटने का एक प्रावधान है और ये कल्चर हमारा बहुत पुराना कल्चर है जो भी ज़रूरतमंद लोग हैं उनको अगर बांटा जाए तो उसकी और भी इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है और हमें लगता है और हम शुक्रगुजार हैं कि रोटरी क्लब करीमगंज से जो हमारे साथी आए हैं उनका कि वो चल करके और ये उन्होंने ये नीड समझा ये ज़रूरत समझा ऐसे लोगों के लिए जो कि बॉर्डर फ्रेंच के आगे रहते हैं जिनके पास जो डेवलपमेंट सरकारी डेवलपमेंट है उसका सबसे कम वो फैसिलिटी मिल पाता है तो ऐसे लोगों को इन्होंने इनके लिए सोचा इनके इसके लिए हम इनके आभारी हैं और हम आशा करते हैं कि आगे भी इनके द्वारा या और भी जो लोग हैं सोसाइटी के सदस्य हैं उनके द्वारा ऐसे लोग जो फेंस के आगे रह रहे हैं इनके लिए कुछ ना कुछ काम कर, किया जाएगा ताकि इनकी जो ज़िंदगी है वो और अच्छी हो सके और ये भी एक भारत की जो डेवलपमेंट प्रोसेस है उसका हिस्सा हो करके और बेनिफिट इनको मिल पाए तो एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और जितने भी हमारे माता बहन बहनें आए हैं उनका भी धन्यवाद कि आपने ये हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको एक्सेप्ट किया